हेलो डियर चिल्ड्रन, टुडे वी विल रीड वॉवल्स ए। आज हम वॉवल्स ए की स्पेलिंग पढ़ेंगे। आपकी जो मिरेकल वाली बुक है वहाँ पर लेसन 3 लिखा हुआ है ऊपर, साउंड ऑफ वॉवल ए। ए की स्पेलिंग हमको बोलना है। नाउ स्टार्ट। CAT कैट, इसमें देखिए बीच में ए आ रहा है। RAT रैट, इसमें भी देखिए बीच में ए है। HAT हैट, इसमें भी देखिए बीच में ए है। BAT बैट, इसमें भी देखिए बीच में ए है। FAN फैन, इसमें भी देखिए बीच में ए है। MAN मैन, इसमें भी ए है। VAN वैन, इसमें भी ए है। और TAP टैप, इसमें भी बीच में ए है। ओके, अब हम इसकी एक्सरसाइज करते हैं। अब आप भी अपनी मिरेकल वाली बुक निकाल लीजिए और उसमें पेज नंबर 13 निकालिए। ओके, चलिए अब हम इसकी एक्सरसाइज करते हैं। देखिए, इन सर्कल द ऑड वन। अब हम इसमें क्या करना है कि इसमें देखिए, पहले मैं समझाती हूँ आपको। RAN, यहाँ पर ए है। FAN, यहाँ पर एन ए है। MAN, यहाँ पर ए है। और यहाँ पर TEN, तो बीच में क्या आया? ई अलग हो गया ना, यहाँ पर ए। और यहाँ पर कौन सा वोवल्स आ गया? ई। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक इसके ऊपर सर्कल बना देंगे। अब यहाँ देखिए, RAT रेट ए, FAT फैट, यहाँ पर ए, MET मैट, यहाँ पर ई। और यहाँ पर AMAT मैट। तो कौन सा अलग हुआ इसमें? तो हम इसके ऊपर सर्कल बना देंगे। फिर MAN, CAN, RAN, MEN, तो यहाँ पर वापस क्या आ गया? ई। तो हम इसके ऊपर सर्कल बना देंगे। फिर MAP मैप, RAP रैप, LET लेट, LAP लैप। अब यहाँ पर वापस ई आ गया, ये अलग हो गया, तो इसके ऊपर हम सर्कल बना देंगे। फिर CAR कार, BAR बार, NOR नॉर, JAR जार। अब बीच में वापस क्या आ गया? ओ। तो हम इसके ऊपर सर्कल बना देंगे। ओके, अब फिलिंग द ब्लैंक्स विद लेटर ए। हमको फिलिंग द ब्लैंक्स कंप्लीट करने हैं। कौन से वोवल से कंप्लीट करने हैं? ए से। तो हम यहाँ पे DAM डैम, SAT सेट, LAP लैप, GAP गैप, DAD डैड, BAD बैड, SAD सैड। हमको कौन से वोवल से कंप्लीट करने थे? ये ए वोवल से। GAG गैग, NAG नैग, MAN मैन, BAN बैन, और BAT बैट। ओके, अब यहाँ पर हम करेंगे मैच। किससे करना है हमको? पिक्चर से। अब देखिए, JAM जैम, जैम कहाँ पर है? ये है जैम, तो हम क्या करेंगे? जैम से मैच कर देंगे। फिर MAT मैट, मैट यानी चटाई। चटाई कहाँ पर है?
ये री चटाई। फिर है CAR कार। कार कहाँ पर है? ये कार। फिर है MAP मैप। मैप मीन्स होता है नक्शा। कहाँ पर है नक्शा? ओके। अब हम यहाँ पे करते हैं CAP केप। CAN कैन। कैन कहाँ पर है? ये। RAT रेट। TAG टैग। ओके, ये हमने पढ़ा आज वोवल्स ए। तो आप जो हमने पढ़ा है उसकी स्पेलिंग आप लोग लर्न करेंगे। ओके, थैंक यू।